की पहली कमाई से थार कार लेने जा रहा हूँ यार, लेकिन भाई आज तो बहुत गर्मी है यार। चलो जल्दी पहुँचते हैं शोरूम। चारों साइड लेना भाई। यार अब मैं पहुँच चुका हूँ महिंद्रा शोरूम के बाहर। अब अंदर चलते हैं और एक अच्छा सा मॉडल पसंद करते हैं। वेलकम सर। आज मेरा सपना पूरा हो गया गाइस, मेरी मेहनत रंग लाई। ये सिर्फ कार नहीं है, ये मेरा न्यू फैमिली मेंबर है। अब होगा भौकाल। दोस्तों, अपने कमाए हुए पैसों पर उड़ने का अलग ही मजा है यार।